નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો આપ સર્વ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું સહૃદય હાર્દિક સ્વાગત છે આપણી મનપસંદ યુટ્યુબ ચેનલ ગુરુ જ્ઞાન શાળાની અંદર મિત્રો તો મિત્રો આજે આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી ચેપ્ટર નંબર બે હંભી બને મહાન ચેપ્ટર નંબર સ્વ પોથીનું મિત્રો આપણે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરવા જઈ રહ્યા છીએ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો વિડીયો તમારે સ્કીપ કર્યા વગર છેલ્લે સુધી પૂરેપૂરો જોવાનો છે અને મિત્રો પસંદ આવે તો તમારે એક લાઈક પણ કરી દેવાની છે प्रश्न नंबर एक सही विकल्प चुनकर राइट का निशान कीजिए नंबर एक आ, नरेंद्र के लड़के को चव्वनी दी क्योंकि तो खो गई थी सेकंड नेक्स्ट से, अगर आपके पैसे कहीं खो जाते हैं तो आप उसे ढूंढने की कोशिश करेंगे नंबर आप नियम का पालन कैसे करेंगे तो स्वयं अनुशासित होकर नंबर चार कप्तान को पूरी टीम खोज रही थी क्योंकि अल्पहार के लिए जाना था नंबर पांच किसी भी क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने के लिए लगातार अभ्यास करते रहना चाहिए नंबर छह से इजरत अली प्रामाणिक थे ऐसा किस बात से स्पष्ट होता है तो वह अपने काम से सिर्फ अपनी चीजों का ही इस्तेमाल करते थे नंबर सात छणिकता का लक्षण नहीं है तो अपना कार्य दूसरों से करवाना नंबर आठ हजरत अली को क्यों कहलाना पसंद ना था तो हराम खोर नंबर नौ से जिसके आने की कोई निश्चित तिथि नहीं होती है उसे अतिथि कहते हैं प्रश्न नंबर बे है। वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए नंबर मेरे पास एक चवली थी कहीं गिर गई लड़का नरेंद्र से कहता है मेरे हर मैच तीन बार खेलता हो सचिन तेंदुलकर एक व्यक्ति से कहता है भाई अब अब तक मैं राजकाज का, का काम करता था इजरत अली ने कहा ने दो सरदारों से कहा इस बालक की जान बचाना मेरा पहला कर्तव्य है नरेंद्र ने लोगों से कहा बेटा मेरे पास तो निमंत्रण पत्र नहीं है महादेव गोविंद ने स्वयं सेवक के कहा नेक्स्ट मित्रों, हर एक आदमी को चोरी और हराम खोरी से बचकर चलना चाहिए हिजरत अली ने दो सरदारों ने कहा तो प्रश्न नंबर से प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक के बच्चे बच्चा क्या

नंबर एक लोगों की बात सुनकर नरेंद्र ने कहा, कहा। नंबर बी स्वयं सेवक ने अपने कर्तव्य के बारे में क्या कहा नंबर त्रन से हिजरत अली ने सरदारों को मोमबत्िया में बारे में क्या बताया नंबर चार से कोच मैनेजर और साथी खिलाड़ी क्यों रंग क्यू दंग रह गई ना पश्चिम मित्रों नेक्स्ट प्रश्न से राजकाज का काम किस प्रकार अच्छी तरह से चल सकता है प्रश्न नंबर 3 छे એનો ક છે પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ નંબર 1 છે મુખ્ય અતિથિ કો द्वार પર હી રોક દિયા જેના સહી થા ક્યું આ પછી નેક્સ્ટ મિત્રો પ્રશ્ન છે તમે જોઈ શકો છો પ્રશ્ન નંબર 2 છે આપકો કહા કહા સે ભેદભાવ કી નીતિયો દેખાઈ દેતી હે તો મિત્રોનો જવાબ છે અમારા સમાજ કે ભેદભાવ કા નીતિ સે અભી મુખ્ય નહીં हो पाया है परिवार को बेटा बेटी का समाज में गरीब अमीर ऊंच नीच जाति का भेद देखा जाता है सरकारी नौकरी तेजी कार्यालय से वरिष्ठ और कनिष्ठ के बीच भेदभाव की नीति दिखाई देती है ना कर्तव्य पसंद में नरेंद्र में कौन कौन से गुण नजर आते हैं तो ना जवाब से हमारा प्रसंग में पता चरुता है कि नरेंद्र वस्तु की उपेक्षा व्यक्ति के अधिक महत्व होता था। था अधिक दृष्टि में माँ का स्थान सबसे ऊंचा था नरेंद्र में उदारता का गुण की दिखाई देता था नेक्स्ट नंबर आप प्रामाणिक इंसान कैसे कहते हैं नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच है आदमी कैसे महान बन सकता है नंबर छ छ दूसरों की जान बचाना हमारा कर्तव्य है आप और इन बातों को अपना कर्तव्य समझते हैं एनापसे प्रश्न नंबर चार छे उदाहरण में अनुसार समानार्थी शब्द देकर मूल शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए प्रसिद्ध तो विख्यात बराबर तो तानसेन हमारा देश के प्रसिद्ध संगीतकार है परीक्षण जांच नुकसान या हानि अमीर धनवान खजाना धन भंडार प्रयास प्रयत्न बराबर आरेते लिखવાનું છે प्रश्न नंबर पांच छे निम्नलिखित मुहावरे को अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए रोड़ा अटकाना बाधा डालना डंग रह जाना

राष्ट्र के प्रति भक्ति रखने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं राष्ट्रभक्त कहते हैं प्रश्नों का उत्तर लिखिए देश की उन्नति और उत्थान किन पर निर्भर करता है क्यों राष्ट्र को शक्तिशाली बनाने के हेतु विद्यार्थियों का क्या कर्तव्य है नंबर त्रन छ किस प्रकार के विद्यार्थी राष्ट्र और समाज के लिए बोझ बन जाते हैं नंबर चार से विद्यार्थियों को अपने भावी जमी जीवन का निर्माण कैसे करना चाहिए नंबर पांच है परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए नंबर सात सोचकर उत्तर लिखिए नंबर एक आपके जीवन के की एक ऐसी घटना लिखिए जब आप बहुत खुश हुए यहां पे नेक्स्ट है आपके प्रेरणा स्रोत किसी भी एक महापुरुष का जीवन प्रसंग लिखिए नेक्स्ट है अगर आप मह, आ, महादे, महादेव महादेव गोविंद रंधड़े की जगह होते तो आप क्या करते અને આ પછી મિત્રો આ પરિચ્છેદ કો પઢગા અનુલેખન કે જે સેમ ટુ સેબ આતબર ફકરો યત લખી દેવાનો છે અનુલેખન કરવાનું છે બરાબર છે ત્યારબાદ ઉચિત વિરામ ચિહ્ન રકર પરિચ્છેદ કે લખી મિત્રો સેમ ટુ સેબ આ વિરામ ચિહ્ન અમે મુક્યા છે એ તમારે સેમ ટુ સેબ દેખી દેખને લખી દેવાના છે બરાબર વિરામ ચિહ્ન જે મુકવાના છે આપણે મુકી દીધા છે તો જોઈ જોઈને લખવાના છે એના પછી પ્રશ્ન નંબર 10 છે વિશેષણો કો કોષ્ટક મે વર્ગીકૃત કરને વાક્ય મે વાક્ય પ્રયોગ कीजिए તો પરિણામવાચક વિશેષણ

प्रश्न नंबर दस विधान में विशेषण छोड़कर उसका प्रकार लिखवा तो जो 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 लखी देखे अपने विचार लिखिए छुट्टियों के दिनों में पाठशाला का मैदान क्यों स्वच्छना होगा धरती पर बोल, बोल पाती मनुष्य के बारे में ईश्वर से क्यों शिकायत करती थी तो मित्रों आज ना वीडियो विद्यार्थी मित्रों पसंद आयो हो तो वीडियो ने अचूक लाइक करज चैनल पर हुए। ना हो चैनल ने मित्रों जो आपने सब्सक्राइब न हो तो चेनल मित्रों अचूक सब्सक्राइब कर दू बाजू में आप लाइकन ला ने प्रेस करजी आना नोटिफिकेशन सब विद्यार्थी मित्रों ने मलती रहे फरीशू नेक्स्ट विडियो में त्या सुधी आज जय हिंद जय भारत